बाइसन दुनिया के इकलौते जानवर हैं जो बर्फीली आंधी की तरफ बढ़ते हैं, न कि उससे भागते हैं। उनको पता होता है कि तूफान का सामना करने से वे जल्दी से बाहर निकल जाएंगे। बर्फ में रास्ता बनाना चुनौतीपूर्ण हो सकता है, लेकिन उनको पता है कि इस टेम्पोरेरी डिस्कम्फर्ट को सहना ही आश्रय और सुरक्षा पाने का सबसे कुशल तरीका है। बाइसन से हमें एक महत्वपूर्ण सबक सीखने को मिलता है। हम अक्सर बड़े कार्यों या चुनौतियों का सामना करने से डरते हैं और उन्हें टालते रहते हैं, जिससे दबी हुई भावनाएं और समस्याएं अक्सर और बढ़ जाती हैं। इसलिए बाइसन की तरह बनो और अपनी जिंदगी में आने वाले तूफानों का डटकर सामना करो। फॉन्ट्स का मिशन लोगों को प्रेरित करना और उनके जीवन को बेहतर बनाना है। इसलिए हमें फॉलो करके हमारी यात्रा में हमारे साथ जुड़ें।